Hi everyone, welcome back to Equipoise Classes. I am Surbhi and today, as you all know that we have covered National Income Accounting in detail through 7 videos. So if you haven't watched the videos, so go in the description box, find the links and just watch the videos and come back, because today we are solving NCERT questions of Chapter 2 National Income Accounting, as you can see on your screen. Okay, so we'll just quickly solve the questions. So first question is, what are the four factors of production and what are the remunerations to each of these called? So if you have watched the video, you know that there are four factors of production that your book talks about is land, labor, capital and enterprise. Okay, these are the factors which help you in the production, which help a firm in the production, and in return these are the factors. Okay, and in return they get remunerated. Like land, for land we pay rent, for labor a firm pay wages, for capital a firm pay interest, and then enterprise they get profit as their remuneration. Okay, so these are the four factors of production and their remuneration. Next, we come to the second question. Why should aggregate final expenditure of economy be equal to aggregate factor payment? Okay, so as I speak, do listen carefully, that the sum of final expenditures in economy must be equal to income received by all factors of production taken together. Okay, this follows from the simple idea that revenue earned, like when a firm is earning revenue, so revenue earned by basically all firms. So what all firms are earning in the revenue must be distributed. Okay, must be distributed among factors of production. Okay, as salary, wages, profit, interest. So what they are earning, that should be distributed, and that's how we say that the expenditure in the economy should be equal to aggregate factor payment. Okay, then comes the third question, which is, distinguish between stock and flow, between net investment and capital, which is stock and which is flow. Compare the net investment and capital with flow of water into tank. So if you remember clearly that we have discussed this stock and flow concept with example of a tap water, flowing tap water into a bucket. So the still water in the bucket was stock and the flowing water was your flow concept. Okay, but distinguish between stock and flow. So the basic difference is stock and flow. Stock we talk at a point of time and flow is during a period of time, right? That is the major difference, because stock has no time dimension and your flow has time dimensions, right? So then your question says that between net investment and capital, which is stock and which is flow. So your net investment, because see, national capital at a point of time, we talk about capital at a point of time. So your capital is what? Your capital is stock, because we are saying at a point of time. Whereas your investment, which is a flow concept. Why? Because your net investment is nothing but your change in capital. Okay, so we say ki net investment kitna hua during a period of time. So net investment is your flow concept. Okay, and अगर हम बात करें नेट इसका वाटर इनटू टैंक का, तो यहाँ पर जो बात आती है वो यही है कि अमाउंट ऑफ वाटर फ्लोइंग इनटू अ बकेट. जैसे हमने जब एग्जांपल लिया था हमारा, अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज आप वो वीडियो देखकर आइए. मैंने वहां पे एक आपको टैप वाटर की हेल्प से समझाया था कि बकेट में इतना पानी भर गया है, तो ये जो पानी बह रहा है, ये वाला पानी फ्लो कॉन्सेप्ट है, फ्लोइंग एट अ रेट ड्यूरिंग अ पीरियड ऑफ टाइम. वेयरएज जो पानी भर चुका है ये स्टॉक है, एट अ पीरियड ऑफ, एट अ पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम हम इसको मेजर कर सकते हैं. ओके, सो देन वी कम टू क्वेश्चन 4. व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन प्लान एंड अनप्लान इन्वेंट्री अक्यूमुलेशन, राइट डाउन रिलेशन बिटवीन चेंज इन इन्वेंट्री एंड वैल्यू एडेड बाय फर्म. ठीक है, अब यहाँ पे आपको प्लान्ड और अनप्लान्ड इन्वेंट्री आते ही, अगर आपने, फिर से मैं बार बार यही बोलूंगी क्योंकि मैंने वीडियोस में सब कुछ डिटेल में डिस्कस किया है, तो अगर आपने वीडियो देखी है देन यू नो कि प्लान्ड और अनप्लान्ड की जब आपने बात की थी, तो मैंने आपको कोरोना वायरस का एग्जाम्पल भी दिया था कि कोरोना की वजह से जो पैंडेमिक हुआ उसकी वजह से कितना अनसोल्ड या अनप्लान्ड इन्वेंट्री हो गया, बिकॉज यू डिडंट प्लान फॉर इट, इट वॉज अनप्लान्ड, अनकॉल्ड फॉर. ओके, अनप्लान्ड होता है जब आप कुछ प्लान करके थोड़े चेंजेस लाते हो, राइट? तो अनप्लान्ड और प्लान्ड में आप बेसिकली देखोगे तो प्लान्ड इज चेंजेस इन स्टॉक which has occurred in a planned way, right? And unplanned में जो unplanned way में होता है. तो यही एक major difference है. लेकिन जो question आपका main यहाँ पे पूछ रहा है वो write down the relation between change in inventory and value added of firm. तो ये वाला relation अगर आपको याद है तो आपका basically जो gross value added of a firm which is nothing but GVA, और इसको हमने identity के तौर पे लिया था कि ये equal होती है gross value of output produced by firm
minus value of intermediate good used by the firm. ठीक है, तो ये हमने देखा था कि वैल्यू एड कितनी होती है, फर्म कितना बेसिकली जो फर्म प्रोड्यूस कर रही है उसमें से जो उसने इंटरमीडिएट गुड यूज किया है अगर वो हम हटा देंगे तो उतना वैल्यू एड किया फर्म ने, है ना. और आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो कि आपका जो जीवीए है इट इज वैल्यू ऑफ सेल्स प्लस वैल्यू ऑफ चेंज इन इन्वेंट्री. ओके, बेसिकली आपने कितना, एक फर्म है, आप फर्म हो, आपने कितना प्रोड्यूस किया. अगर हमको ये देखना है आपकी फैक्ट्री में जाके कि पिछले साल में आपने आपका वैल्यू एड कितनी की आपने, तो हम आपकी फैक्ट्री में गए और हमने देखा, तो हमने आपसे पूछा कि आपने सेल कितनी की है, तो आपने कहा अच्छा मैंने 900 की सेल की है. फिर हमने आपका चेंज इन इन्वेंट्री देखा, यानी जो आपका पिछले साल इन्वेंट्री था और इस साल इन्वेंट्री है उसमें कितना डिफरेंस है. वो जो चेंज आया है वो भी तो आपने प्रोड्यूस किया है, इसीलिए तो चेंज आया. अगर साल के शुरुआत में जब आपने ईयर स्टार्ट किया अपना और उसके टाइम आपके पास, आप एक शर्ट की फर्म हो और आपके पास 100 शर्ट्स ऑलरेडी पड़ी थी, ठीक है, और अब मैंने आपकी सेल देखी वो हुई 800 शर्ट्स की और मैंने देखा कि आपके पास जो अब इन्वेंट्री है, अब जो आपके पास इन्वेंट्री है वो 300 की है. पिछले साल कितने की थी, जब साल स्टार्ट हुआ था, व्हेन ईयर स्टार्टेड योर इन्वेंट्री वाज ऑफ 100 शर्ट्स, यू हैड 100 शर्ट्स इन स्टॉक ऑलरेडी, एंड नाउ व्हेन द ईयर इज एंडिंग यू हैव 300 शर्ट्स, सो योर चेंज इन इन्वेंट्री इज 300 माइनस 100, तो इस ईयर में कितनी आई 200, राइट, एंड 800 आपकी सेल हुई, तो जो आपका टोटल हो गया वो हो गया 1000. तो ये भी एक आइडेंटिटी है और वो इसी आइडेंटिटी का पूछ रहा है क्वेश्चन में. नेक्स्ट वील कम टू राइट डाउन 3 आइडेंटिटीज ऑफ कैलकुलेटिंग जीडीपी ऑफ द कंट्री बाय 3 मेथड्स, ऑल्सो ब्रीफली एक्सप्लेन वाई ईच ऑफ दीज शुड गिव अ सेम वैल्यू. ओके, ये हमने बहुत डिटेल में डिस्कस किया. और हर 3 मेथड, लाइक देर इज इनकम मेथड टू कैलकुलेट नेशनल इनकम, देन देर इज प्रोडक्ट और वैल्यू एडेड मेथड, एंड देन देर इज एक्सपेंडिचर मेथड, एंड आई हैव मेड 3 सेपरेट वीडियोस फॉर द 3 टॉपिक्स. ओके, सो यू कैन जस्ट अज्यूम कि कितना एग्जॉस्टिवली मैंने आपको हर टॉपिक को एक्सप्लेन किया है, मेथड को, बिकॉज सी दीज मेथड्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट. एंड अब आपको ये 3 मेथड्स मैंने अलग से समझाए हैं हर वीडियो में, तो आप लोग वो वीडियो देख के, यहाँ पे आपको बेसिकली लिखने को बोल रहा है, ठीक है, तो आप वो देख सकते हैं. और आपको यहाँ पे ये फोकस करने की जरूरत है, आपका पहला पार्ट जो है क्वेश्चन का वो तो मेरी वीडियोस में ही है, आपको नीचे लिंक मिल जाएगा, आप देखिए आपको समझ आ जाएगा. बट जो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, जो इसी क्वेश्चन का पार्ट है, वो है ऑल्सो ब्रीफली एक्सप्लेन वाई ईच ऑफ दीज शुड गिव अ सेम वैल्यू ऑफ जीडीपी. ओके, तो ये इंपॉर्टेंट है. तो बेसिकली जब हम अपने 3 मेथड्स देखते हैं ना, तो हम उसमें सीखते हैं, उन 3 मेथड्स के थ्रू हम वहां पे सीखते हैं, यहाँ पे करते हैं, हम उन 3 मेथड्स में सीखेंगे कि आपका नेशनल इनकम is equal to identity, national product, and then identity symbol, national expenditure. ठीक है, each one of this will give us same result. ठीक है, the only method जो यहाँ पे difference आ जाता है ना, national product हमें product method क्या करता है, ये ना क्रिएशन लेवल पे होता है, क्रिएशन लेवल पे हम लोग, अगर सिर्फ हमें देखना है जब प्रोडक्ट क्रिएट हो रहा है और उस लेवल पे जाके देखना है नेशनल इनकम क्या होगी, क्रिएशन लेवल पे बेसिकली, तो वो आपको दिखाएगा नेशनल प्रोडक्ट. और अगर आपको उसी में देखना है, मतलब ये प्रोडक्शन लेवल के टाइम पे आप देख रहे हो, ठीक है, इनकम मेथड पे जब आप आते हो तो आप डिस्ट्रीब्यूशन लेवल पे देख रहे हो. अगर आपको डिस्ट्रीब्यूशन लेवल पे देखना है नेशनल इनकम कितनी है, तो आप इनकम मेथड के थ्रू देखते हो. और अगर आपको उसके बाद डिस्पोजल लेवल पे देखना है, तो आप एक्सपेंडिचर मेथड से देखते हो, क्योंकि किसने कितना स्पेंड किया. सो बेसिकली किस लेवल से आप नेशनल इनकम देखना चाह रहे हो वो फर्क है, लेकिन ऑब्वियसली जो क्रिएट हुआ है, जो हमने क्रिएट किया है, वो हम डिस्ट्रीब्यूट भी करेंगे, फिर डिस्पोजल लेवल भी होगी. हर लेवल पे चीज तो बदलनी जाएगी ना, बस लेवल अलग है देखने के बाद को, पर द मेन कोर रिमेन्स द सेम, कि जो आपका नेशनल इनकम होगी वो एक ही रहेगी, बस मेजर अलग अलग तरीके से कर रहे हैं, पर नेशनल इनकम एक ही रहेगी. ठीक है, उसके बाद हम अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जो कि है डिफाइन बजट डेफिसिट एंड ट्रेड डेफिसिट. द एक्सेस ऑफ प्राइवेट इन्वेस्टमेंट ओवर सेविंग ऑफ कंट्री इन अ पर्टिकुलर ईयर इज 2000 करोड़. ठीक है, हमको ये नोट करना है. उसके बाद द अमाउंट ऑफ बजट डेफिसिट वॉज इतना, -1500 करोड़. वट वॉज द वॉल्यूम ऑफ ट्रेड डेफिसिट ऑफ अ कंट्री, ये आगे आपका एक छोटा सा न्यूमेरिकल. ओके, तो आपके छोटे से न्यूमेरिकल में हमें पहले बोल रहा है बजट डेफिसिट डिफाइन करना है. बजट डेफिसिट इज नथिंग बट एक्सेस ऑफ गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर ओवर इट्स रेवेन्यू, विच इज जी माइनस टी. टी इज रेवेन्यू, जी इज गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर. और जब एक्सपेंडिचर ज्यादा होता है और रेवेन्यू कम होता है बेसिकली, तो जो डिफरेंस होता है उसको हम कहते हैं बजट डेफिसिट. एंड योर ट्रेड डेफिसिट इज
ट्रेड डेफिसिट इज नथिंग बट इम्पोर्ट माइनस एक्सपोर्ट. जब आप इम्पोर्ट ज्यादा कर रहे हो, एक्सपोर्ट उतना नहीं हो रहा, तो आपका हो गया ट्रेड का डेफिसिट, राइट. तो अब आपको क्या बोला है, आपको जो बोल रहे हैं क्वेश्चन में कि द एक्सेस ऑफ प्राइवेट इन्वेस्टमेंट ओवर सेविंग, यानी आई माइनस एस एक साल में 2000 था, ठीक है, एंड योर जी माइनस टी इज माइनस 1500. तो आपका ट्रेड डेफिसिट इज नथिंग बट, अगर आपने वीडियोस देखी हैं तो वहां से आप प्लीज जाकर देखो, क्योंकि मैं सारा एक्सप्लेन दोबारा नहीं करूंगी, अदरवाइज दिस वीडियो विल बी वेरी लॉन्ग. सो यू कैन जस्ट गो टू द वीडियो एंड सी कि मैंने वहां पे आइडेंटिटी समझाई है, इज नथिंग बट आई माइनस एस प्लस जी माइनस टी विच इज 2000 प्लस माइनस 1500 विच इज नथिंग बट योर 500 करोर. योर ट्रेड डेफिसिट इज 500 करोर, ओके, एज पर दिस न्यूमेरिकल. Now, your seventh question, suppose GDP at market price of a country in particular year was 1100 crore. Okay, आपको यहाँ पे बोल दिया कि आपका GDP 1100 है, उसके बाद net factor income from abroad 100 है, ठीक है, the value of indirect tax minus subsidy, यानी net indirect tax, okay, ये क्या हुआ, ये आपका net indirect tax हुआ, indirect tax minus subsidy, and national income was 850 crore. कैलकुलेट एग्रीगेट वैल्यू ऑफ डेप्रिसिएशन. ओके, वेरी वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस, और ऐसे क्वेश्चंस ही आएंगे. तो हम इसका शॉर्ट फॉर्म में समरी लिख लेते हैं. अगर आपको, चलो मैं यहाँ लिख के दिखाती हूँ, आपको यहाँ पे बेटर पता चलेगा. आपको बेसिकली क्या बोला है कि आपका जो नेशनल इनकम है, नेशनल इनकम अगर आपको बोल दिया, तो आपने अगर वीडियो देखा है तो बार बार मैं आपको स्ट्रेस कर रही हूँ ऑन द इम्पोर्टेंस ऑफ वॉचिंग वीडियोज. नेशनल इनकम मैंने बताया था क्या होता है, NNPFC, ओके, NNPFC आपको दिया है 850 करोड़. अभी हम नहीं लिखेंगे, बाद में ये सब लिखेंगे. GDP MP आपका है 1100, राइट. नेट फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड आपका है 100, और आपका जो नेट इनडायरेक्ट टैक्स है, यानी इनडायरेक्ट टैक्स माइनस सब्सिडी है आपकी, वो है 150. लेट्स जस्ट लुक, 150 ही है, या इट्स 150, ओके. आपको क्या कैलकुलेट करना है, आपके पास डेप्रिसिएशन नहीं है, आपको डेप्रिसिएशन की वैल्यू निकालनी है. तो इट्स वेरी वेरी इजी, ट्रस्ट मी, इट्स वेरी इजी, क्योंकि आपका NNPFC इज इक्वल टू आपके पास GDP MP है, और आपको GDP MP और NNPFC, अब यहाँ पे भी NNPFC बनाने के लिए राइट साइड पे आपको क्या करना पड़ेगा, आपको माइनस, पहले तो जी से एन पे आने के लिए आपको डेप्रिसिएशन माइनस करना पड़ेगा, ठीक है. तो यहाँ एन है, यहाँ डी है, नेट फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड है, तो आप नेट फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड ऐड कर देंगे. फिर यहाँ पे FC है, यहाँ पे MP है, इसके लिए क्या करेंगे आप, इनडायरेक्ट टैक्स, नेट इनडायरेक्ट टैक्स माइनस कर देंगे, सिंपल. तो आपका यहाँ पर इसकी वैल्यू दी है 850, इसकी वैल्यू दी है 1100, ये आपको निकालना है, हम इसको डी लिख देते हैं. नेट फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड आपको 100 दिया है और ये 150 दिया, ठीक है. तो आप डेप्रिसिएशन को इधर ले आओ और इसको इधर इधर ले जाओ, तो आपका आएगा डी इज इक्वल टू 1100 प्लस 100 माइनस 150, और 850 को राइट हैंड साइड ले आए तो माइनस 850, यहां से प्लस था ना, तो जब ये इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो आपका डेप्रिसिएशन कितना आ गया, रुपीज 200 करोड़, ओके. बहुत सिंपल क्वेश्चन था, बस टर्म समझने की जरूरत है. और ये मैंने आपको वीडियो करते करते भी बताया था कि आपको ऐसे ही कंफ्यूज करेंगे, नेशनल इनकम बोल देंगे, और जिन बच्चों को याद होगा कि नेशनल इनकम NNPFC होता है, उनका आंसर सही आ जाएगा. जो इसमें थोड़ी भी गलती कर देंगे, अगर आपने MP भी लगा दिया तो भी आपका गलत हो जाएगा, ठीक है. तो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल. और ये पूरा मैंने आपको ना डायग्राम में बहुत अच्छे से समझाया हुआ है, इसीलिए मैं बार बार बोल रही हूँ कि आप वीडियोज देखो, आप बार बार देखो, आपको बहुत अच्छे से समझ आएगा कि मैं बोलना क्या चाह रही हूँ, ओके. तो अब हम आपके 8th क्वेश्चन पे आते हैं, विच इज नेट नेशनल प्रोडक्ट एट फैक्टर कॉस्ट ऑफ अ पर्टिकुलर कंट्री इस बेसिकली 1900. तो आपका हमें जो यहाँ पे बोलना चाह रहा है वो कि NNPFC आपका 1900 है, क्या नेशनल इनकम हो गई ना, ये हमें पता है नेशनल इनकम को NNPFC कहते हैं, आपकी 1900 हो गई. उसके बाद देर आर नो इंटरेस्ट पेमेंट मेड बाय हाउसहोल्ड टू फर्म और बाय फर्म गवर्नमेंट टू हाउसहोल्ड, ठीक है. द पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम ऑफ हाउसहोल्ड इज 1200 करोड़, द पर्सनल इनकम tax paid by them is 600 crore and the value of retained earning of the firm and the government is valued at 200 crore. What is the value? अब हमें निकालना है, what is the value of transfer payment made by government and firm to household? Okay. Looks complicated but it isn't. Trust me. तो हम लोग इसको solve करेंगे. इसके लिए हम penny change कर लेते हैं so that you don't get confused. Okay. ठीक है, यहाँ पे आपको बोल रहा है पर्सनल, चलो हम ना कोई इक्वेशन पकड़ लेते हैं. तो पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम पकड़ते हैं. पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम आपको दिया है विच इज नथिंग बट आपका NNPFC यहाँ पे दिया.
अब एनएनपीएफसी से आपको जो आपका नेशनल इनकम है उससे आपको पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम पे आना है, तो एनएनपीएफसी में से आप माइनस करेंगे वैल्यू ऑफ रिटेन्ड अर्निंग ऑफ फर्म एंड गवर्नमेंट. ओके, आपने रिटेन्ड अर्निंग माइनस कर दी, उसके बाद आपने प्लस कर दी वैल्यू ऑफ ट्रांसफर पेमेंट. ट्रांसफर पेमेंट जो आई वो भी तो डिस्पोजेबल इनकम का पार्ट है, नहीं है? डिस्पोजेबल इनकम मतलब जो एक इंसान खर्च करने के लिए यूज करेगा, उसके पास जो पैसे बचते हैं किसी और चीज पे खर्च करने के लिए. तो नेशनल इनकम तो एक इंसान, एक इंडिविजुअल को नेशनल इनकम पूरी तो नहीं मिलती, उसमें से रिटेन्ड अर्निंग जो है फर्म की या गवर्नमेंट की वो भी एक इंडिविजुअल की नहीं होती. लेकिन ट्रांसफर पेमेंट यानी आपका कोई कजन है दुबई में और आपको वहां से पैसे मिले हैं तो वो तो आपके हुए खर्च करने के लिए. ओके, और आपका जो पर्सनल टैक्स है वो आपने दे दिया, वो आपके खर्चे के लिए नहीं है, तो वो भी माइनस कर दो. तो वैल्यूज क्या आई? पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम आपको 1200 दिया है, आपको एनएनपीएफसी 1900 दिया है, रिटेन अर्निंग्स 200 है, ट्रांसफर पेमेंट को टीपी लिखते हैं आपके पास है नहीं, और पर्सनल इनकम टैक्स आपका 600 है, राइट? तो सेम टीपी को इधर ले आओ, इसको इधर ले जाओ, तो आपका टीपी क्या हुआ? माइनस से प्लस, या टीपी को इधर रहने दो और ये सारे टर्म्स लेफ्ट साइड ले जाओ. तो आपका ट्रांसफर पेमेंट कितना है? 1200 तो था ही, प्लस 200, ये माइनस था ना, प्लस हो गया उधर जाके, यहां जाया प्लस हो गया. ऐसे ही आपका 600 था माइनस था, ये भी यहां जाके प्लस हो गया. आपका 1900 प्लस था, यहां जाके माइनस हो गया, माइनस 1900 विच इज रुपीज 100 करोड़. ओके, रुपीज 100 करोड़ इज योर वैल्यू ऑफ ट्रांसफर पेमेंट. फॉर्मूले से ही निकलता है सब कुछ. आप अगर इस क्वेश्चन, अभी तक आपने दो न्यूमेरिकल सॉल्व किए हैं यहाँ पर, ये वाला और यहाँ पे ये वाला, तो आई थिंक हम समझ सकते हैं कि बस एक ट्विस्ट करने का तरीका है. फॉर्मूले पता होने चाहिए आपको किससे किस पे आना है, एंड थिंग्स बिकम वेरी इजी, ट्रस्ट मी. देन हम लोग अपने अगले क्वेश्चन पे आएंगे विच इज अगेन न्यूमेरिकल. अभी हमें न्यूमेरिकल ही देखना है मुझे यहाँ पे. ओके, 12 क्वेश्चन और हैं, और ये हम 12 क्वेश्चन ऑनली, सॉरी, आपके जो भी नेक्स्ट क्वेश्चन है वो मुझे न्यूमेरिकली दिख रहा है. ये तो आपको सीधा सीधा दिया है, आपको बोला है पर्सनल इनकम एंड पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम निकाल लो. पर्सनल इनकम और डिस्पोजेबल में टैक्सेस का ही फर्क होगा. तो यहाँ पे आप लोगों ने क्या किया, आपको सारा फैक्टर्स दिया, वैल्यूज दिया, एनडीपीएफसी दिया है, फिर एनएफआईए है, फिर अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट, कॉर्पोरेट टैक्स, इंटरेस्ट रिसीव बाय हाउस होल्ड, इंटरेस्ट पेड बाय हाउस होल्ड, ट्रांसफर इनकम, पर्सनल टैक्स. ओके, हमें निकालना है पर्सनल इनकम एंड पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम. सी, तो अब हम क्या करेंगे, बेसिकली आप ए बी सी मान के चलो, हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं और हम लोग ये इसको इसी के साइड में सॉल्व कर लेते हैं, दैट वुड बी मोर इजी टू अंडरस्टैंड दैट वे. ठीक है, मैं आपको ए बी सी से ही समझा दूंगी ना, मुझे पूरा पूरा लिखना नहीं पड़ेगा, राइट? तो हम लोग यहाँ पे देखते हैं हमें क्या करना है. हमें पर्सनल इनकम निकालते हैं पहले. ठीक है, पर्सनल इनकम इज इक्वल टू, हमारे पास एनडीपीएफसी है, ए हमने ए ले लिया, ए एनडीपीएफसी है. अब यहाँ पे ना नेट डोमेस्टिक है, डोमेस्टिक है, तो जो बाहर वाले लोग हैं, जो नेट नेट फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड है, उसको भी प्लस कर लेते हैं पर्सनल इनकम में, तो वो भी जुड़नी चाहिए, राइट? अब हम लोग अगर बात करें इंटरेस्ट रिसीव्ड बाय हाउसहोल्ड एंड पेड बाय हाउसहोल्ड, तो नेट कितना रिसीव हुआ है वो भी आपकी इनकम है. तो सॉरी, तो आपका ये जो ई माइनस एफ जो नेट है, ये भी आपकी इनकम है, राइट? इट्स नथिंग बट ई माइनस एफ. ओके, ये भी ऐड कर दिया. प्लस हमें यहाँ पे और क्या ऐड करना चाहिए, आपका जो ट्रांसफर इनकम है वो भी पर्सनल इनकम है, वो भी ऐड कर दी. लेकिन जो आपका कॉर्पोरेट टैक्स है, आपका जो कॉर्पोरेट टैक्स हुआ वो उसका क्या मतलब, आपका जो कॉर्पोरेशन टैक्स है वो तो इसका पार्ट नहीं है, आपके इनकम का पार्ट नहीं है, राइट? वो आपका पार्ट नहीं है, तो फिर आपने उसको माइनस कर दिया. टैक्स अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट आपका कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि हम इस वक्त आपकी पर्सनल इनकम की बात कर रहे हैं. टैक्स आपने देना था, इसलिए हम लोग डी माइनस कर रहे हैं. ओके, सो बी वेरी केयरफुल इफ यू हैव दिस क्वेश्चन कि हमने, मैम हमने सी क्यों नहीं माइनस किया. हमने सी इसलिए माइनस नहीं किया क्योंकि हम फर्म नहीं है, हम अपनी पर्सनल इनकम की बात कर रहे हैं, हम फर्म की इनकम की बात नहीं कर रहे. लेकिन पर्सनल इनकम मतलब नेशनल इनकम में से आप टैक्स माइनस कर दो कॉर्पोरेट का, तो वो पर्सनल इनकम पे आएंगे हम लोग. ओके, सो इसकी अगर हम वैल्यूज देखें तो आपका हो गया नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट एट फैक्टर कॉस्ट इज 8000, फिर आपका जो इनकम फ्रॉम अब्रॉड है 200, प्लस आपका जो नेट इंटरेस्ट, ये जो डिफरेंस है ये हो गया 1500 माइनस 1200, राइट? प्लस आपका यहाँ पे जो ट्रांसफर पेमेंट है वो हो गया 300, माइनस आपका जो ये कॉर्पोरेट टैक्स है हो गया 500. ओके, तो आपका पर्सनल इनकम कितना आया यहाँ पे, पर्सनल इनकम जब आप ये पूरा कैलकुलेट करेंगे तो आपका आएगा 83 8300 करोड़, राइट?
और अब आप क्या करेंगे, पर्सनल इनकम, पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम जो आपको निकालनी है, पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम इज नथिंग बट जो पर्सनल इनकम आई है उसमें से माइनस पर्सनल टैक्स, पर्सनल इनकम आपकी है और उसमें से पर्सनल टैक्स भी आप ही दोगे, तो जब उसको माइनस कर देंगे तो बाकी का इनकम रहेगी आपके खर्चे के लिए, तो आपका पीडीआई कितना आया, 8300 माइनस 500 विच इज नथिंग बट 7800 करोड़। दिस इज द सॉल्यूशन ऑफ योर क्वेश्चन 9। ओके, अब हम 10th पे आ गए हैं, 10th की बात करेंगे। तो 10th में आपको बोल रहे हैं, इन अ सिंगल डे राजू द बार्बर कलेक्ट 500 रुपीज फ्रॉम हेयर कटिंग, एक दिन में वो 500 करता है कलेक्ट हेयर कट करके। ओवर दिस डे हिज इक्विपमेंट डेप्रिशिएट इन वैल्यू बाय 50, और उसको जो यूज कर रहा है इक्विपमेंट वो खराब होती है रुपीज 50 की वैल्यू से, मतलब उसको ठीक कराने के लिए 50 पे करना पड़ रहा है, यानी वो उसका गया। ऑफ द रिमेनिंग 450 राजू पे सेल्स टैक्स वर्थ 30। अब उसमें से जो बाकी बची, उसमें से सेल्स टैक्स भी होता है 30 का, तो अब बाकी इसमें बची 420, उसमें से जो घर लेके जाता है वो 200 लेके जाता है, ठीक है, एंड रिटेन्स 220 फॉर इम्प्रूवमेंट इन बाइंग ऑफ न्यू इक्विपमेंट। ही फर्दर पेज 20 एज इनकम टैक्स फ्रॉम हिज इनकम। बेस्ड ऑन द इन्फॉर्मेशन कंप्लीट राजूस कॉन्ट्रीब्यूशन टू द फॉलोइंग मेजर्स, जीडीपी, एनएनपी एट मार्केट प्राइस, एनएनपी एट फैक्टर कॉस्ट एंड नेशनल पर्सनल इनकम एंड पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम। वाओ, वेरी एग्जॉस्टिव क्वेश्चन एंड वील हैव फन वाइल डूइंग इट। तो हम फटाफट से ये जगह क्लियर करते हैं ताकि हम लोग यहाँ पे अपना क्वेश्चन सॉल्व करें, राइट। एंड आई रियली होप कि आप लोग इन्जॉय कर रहे हो पूरी जर्नी, बिकॉज सी क्वेश्चन सॉल्विंग इज अ फन प्रोसेस, स्पेशली व्हेन इट कम्स टू न्यूमेरिकल्स। अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया तो न्यूमेरिकल्स बहुत ईजी होते हैं, बट आपको बहुत मार्क्स देके जाते हैं। ओके, तो हम लोग जब ये क्वेश्चन करेंगे तो हमको बेसिकली जो सारी इन्फॉर्मेशन दी है उसके बेसिस पे, अब हमें राजू की इन्फॉर्मेशन दिया, हमें राजू की इन्फॉर्मेशन कंट्री की इन्फॉर्मेशन में कन्वर्ट करनी है। तो राजू का क्या था, राजू का जो सिंगल डे में हेयर कट से कलेक्शन थी वो 500 थी इंक्लूडिंग एवरीथिंग, तो हमारा जो जीडीपी हो गया वो हो गया 500। ओके, अब उसने बोला कि डेप्रिसिएशन हुई, तो अगर हम डेप्रिसिएशन इसमें से माइनस कर देते हैं, ये भी मार्केट प्राइस पर ही है, हम डेप्रिसिएशन माइनस कर देते हैं तो एनडीपी एफसीएमपी आ जाता है, और डेप्रिसिएशन माइनस करके कितना हुआ, 500 और 50 का डेप्रिसिएशन हो रहा है तो 450 हो गया। ओके, 450 हो गया। अब हमें निकालना है कि हम लोग ने क्या किया, अब आपके पास बेसिकली आपका आ गया 450 आ गया आपका एनएनपी। ओके, दिस इज योर एनएनपी एमपी। ओके, दिस इज योर एनएनपी एमपी, आपका ये एनएनपी एमपी यहां पर आ गया है, यानी नेशनल इनकम। हमने नेशनल इनकम की बात की, तो उसकी राजू की केस में उसकी इनकम डेप्रिसिएशन हटा के कितनी आ रही है, ये आ रही है आपकी 450, ठीक है। अब आपको सॉरी नेशनल इनकम पे आना है, एनएनपी एफसी जो आपका होगा वो होगा एनएनपी एमपी माइनस सेल्स टैक्स, जो टैक्स दे रहे हो आप, टैक्स हटाते ही एमपी से एफसी पे आ जाओगे, कितना हुआ 450 माइनस 30, 420 बचे, 420 बचे। अब उसकी पर्सनल इनकम कितनी हुई, एनएनपी एफसी माइनस रिटेन्ड अर्निंग्स। ओके, कितनी बचा ली उसने अर्निंग, रख ली आगे के लिए, तो यानी 420 माइनस 220, यानी घर कितनी लेके गया, क्वेश्चन पढ़ते हुए समझ आ रहा था घर 200 लेके गया, और उसके बाद पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम, घर लेके गया 200 लेकिन उसमें से भी टैक्स दे दिया 20, डिस्पोजेबल के लिए कितनी रही खर्चने के लिए 180। एंड आपको पता है क्वेश्चन में बस ये लिखने के लिए एनएनपी और हम ये टर्म्स यूज कर रहे हैं, क्वेश्चन में सब कुछ क्लियर ही दिया है कैलकुलेट करके, कोई क्वेश्चन ऐसा कॉम्प्लेक्स था नहीं, ठीक है। हम आते हैं सेकंड लास्ट क्वेश्चन, 11th क्वेश्चन, विच इज द वैल्यू ऑफ नॉमिनल जीएनपी ऑफ एन इकोनॉमी वॉज 2500 करोड़। ओके, इन अ पर्टिकुलर ईयर द वैल्यू ऑफ जीएनपी ऑफ दैट कंट्री ड्यूरिंग द सेम ईयर इवैल्यूएटेड एट द प्राइसेस ऑफ सेम बेस ईयर वॉज 3000 करोड़। सो बेसिकली क्या कह रहा है क्वेश्चन, कि जीएनपी एक ईयर में 2500 था, लेकिन अगर हम उसको बेस ईयर के प्राइसेस पे कैलकुलेट करें तो 3000 था। ओके, कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ जीएनपी डिफ्लेटर ऑफ द ईयर इन परसेंटेज टर्म्स, हैज द प्राइस लेवल रिजन बिटवीन बेस ईयर एंड द करंट ईयर अंडर कंसिडरेशन। तो आपका बेसिकली हम लोग किसी ईयर की बात कर रहे हैं, रैंडमली हम बात करते हैं कि आपका जो ईयर की बात हो रही है उसमें आपका जीएनपी है इस साल 2500, लेकिन अगर हम उसे बेस ईयर के प्राइसेस पे कैलकुलेट करें, ये करंट ईयर लिख देते हैं बेस ईयर के लिए, आपका 3000 आ रहा है, राइट। जीडीपी डिफ्लेटर जब हमने पढ़ा था तो हमने क्या सीखा था, नॉमिनल जीएनपी अपॉन आपका जो रियल जीएनपी इंटू 100, परसेंटेज निकालनी है, और रियल जीएनपी क्या होता है, बेस ईयर वाला, नॉमिनल होता है करंट ईयर वाला। तो हमारा जो जीडीपी डिफ्लेटर हुआ
वो आपका करंट ईयर वाला क्या हुआ नॉमिनल 2500, बेस ईयर वाला यानी रियल हुआ क्योंकि असली है ना, ये पुराने प्राइसेस पे असली चीज बता रहा है वैल्यू, तो हुआ 3000 into 100 because we want to take the percentage which is 83.3%. इसका क्या मतलब है? 83.3% का मतलब है कि जो आपका प्राइस लेवल है that has not risen between the base year and the year under consideration. In fact, it has fallen. ठीक है, अगर ये 100% से ऊपर होता यानी इंक्रीज हुआ, ठीक है, आपका बेस ईयर में 100 था और करंट ईयर में आपका 83 है, तो ये कम हुआ है, it's fallen. ठीक है, 100 से ऊपर होता तो ये आपका राइज हुआ होता. फाइन, अब हम अपने लास्ट क्वेश्चन पे आ गए हैं, विच इज राइट डाउन सम ऑफ द लिमिटेशंस ऑफ यूजिंग जीडीपी एज एन इंडेक्स ऑफ वेलफेयर ऑफ अ कंट्री. ओके, ये ना हमारी वीडियो में प्रॉपर मैंने दिया हुआ है कि क्या प्रॉब्लम्स हैं बेसिकली, क्योंकि जीडीपी को हम वेलफेयर का इंडेक्स नहीं ले सकते, कुछ इश्यूज होते हैं, मतलब प्रॉब्लम्स हैं, और ये मैंने बहुत ही डिटेल में आप लोगों के साथ डिस्कस भी किया. जैसे कि मैं आपको अभी एग्जांपल के लिए थोड़ी थोड़ी बताती हूँ, बट मैं बार बार आपको यही बोलूंगी कि आप प्लीज मेरी वीडियोस देखो, उसमें मैंने सारे क्वेश्चन के आंसर ऑटोमेटिकली दिए हुए हैं. आई एक्चुअली टू बी वेरी ऑनेस्ट मैंने क्वेश्चंस पढ़े भी नहीं थे, बट नाउ व्हेन आई एम रीडिंग द क्वेश्चंस विद यू ऑल, बिकॉज सी आई एम ऑल्सो रीडिंग द क्वेश्चन फॉर द फर्स्ट टाइम बेस्ड ऑन व्हाट आई हैव स्टडीड एंड व्हाट आई हैव टॉट यू, आई कैन सी एंड आई कैन से फॉर श्योर दैट आई हैव सॉल्व ईच एंड एवरी क्वेश्चन ड्यूरिंग द वीडियोस अननोइंगली. नाउ आई एम डूइंग इट नोइंगली. ओके, सो दिस इज अ लास्ट क्वेश्चन, और मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया कि जीडीपी वेलफेयर का इंडिकेटर क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि प्रॉब्लम्स जो हैं जैसे कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिसोर्सेज नहीं बताता. ठीक है, कोई कंट्री का जीडीपी इसलिए ज्यादा हो सकता है, हमने एग्जांपल लिया था यूएई या फिर अरब कंट्रीज का, कि वहां पे ऑयल बेस्ड ऑयल रिसोर्सेज की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है इसलिए उनका जीडीपी ज्यादा है, बट दैट डजंट शो कि वेलफेयर ज्यादा है नहीं है. तो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिसोर्सेज नहीं बताता जीडीपी कहां पे ज्यादा है कहां पे कम है, राइट, लेवल ऑफ प्राइसेस नहीं बताता. हो सकता है किसी कंट्री का जीडीपी इसलिए क्योंकि वहां इन्फ्लेशन बहुत है, वहां के प्राइसेस बहुत है. ओके, ये नहीं पता चलता जीडीपी देख के, आप बस एक कंट्री का जीडीपी 100 और एक का 300 देख के अज्यूम कर लेते हो कि 300 वाली अच्छी है, जबकि मे बी जो क्वांटिटी प्रोड्यूस्ड है वो 100 वाली में 50 है और यहाँ पे 300 वाली में सिर्फ 10 है, लेकिन प्राइसेस बहुत ज्यादा है यहाँ, तो इसका मतलब ये नहीं हुआ कि एक कंट्री बेटर है. ये सब मैंने आपको वीडियो में बहुत डिटेल में समझाया और बहुत अच्छे से एग्जाम्पल के साथ समझाया. सिमिलरली यहाँ पर आपका ना इंडस्ट्रियलिस्ट कितने हैं ये नहीं पता चलता, या इंडस्ट्रीज के बारे में नहीं पता चलता जीडीपी से कि कितनी है कितनी नहीं है, लेवल ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट नहीं पता चलता. ठीक है, आपका कॉम्पोजिशन नहीं पता चलता आउटपुट का, इकोलॉजिकल डिग्रेडेशन का नहीं पता चलता. क्या पता जहां जीडीपी ज्यादा है वहां एनवायरमेंट को हार्म भी ज्यादा है, ये तो नहीं पता चल रहा, तो वेलफेयर कैसे हुआ? अगर आपका जीडीपी ज्यादा है लेकिन उस वजह से आपके कंट्री में आपके रीजन में पोल्यूशन बहुत ज्यादा है कि आप खुले हवा में सांस भी नहीं ले सकते, आप बाहर भी नहीं जा सकते, तो आपका वेलफेयर कैसे हुआ? उल्टा आपका वेलफेयर डिक्रीज हुआ, राइट? तो ये नहीं पता चलता जीडीपी देख के कि इकोलॉजिकल डिग्रेडेशन का क्या हाल है. मैंने एक और एग्जांपल दिया था बेस्ड ऑन माय अंडरस्टैंडिंग, आपका हैप्पीनेस इंडेक्स के बारे में नहीं बताता, आपका हैप्पीनेस लेवल नहीं बताता. मे बी किसी कंट्री में जीडीपी बहुत है लेकिन हैप्पीनेस नहीं है, क्राइम बहुत है, मतलब बहुत तरह की प्रॉब्लम्स है, राइट? सो ये बहुत शॉर्ट में मैंने अभी आपको समझाया है, डिटेल में मैंने आपको वीडियो में बहुत अच्छे से समझाया. सो विद दिस वी कम टू द एंड ऑफ द क्वेश्चन पार्ट, एंड हम लोगों ने ये चैप्टर के क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं, लेकिन मैंने आपको हर क्वेश्चन सॉल्व करते हुए एक ही बात बोली कि आप मेरे वो 7 वीडियोस जरूर देखिए नेशनल इनकम अकाउंटिंग के, आपको दिखने में लगेगा 7 वीडियोस हैं, मेरी सम वीडियोस आर इवन लॉन्गर देन द अदर वंस, लेकिन जब आप उसे एक बार देख लेंगे ना और फिर आप उसे एक बार और देखेंगे तो आपको बहुत सारी चीजें इस लेवल से समझ आ जाएंगी कि उसके बाद आपको कुछ लर्न करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इस पूरे चैप्टर में लर्न करने जैसा कुछ है ही नहीं. इट्स ऑल बेस्ड ऑन योर लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग, एंड वंस यू अंडरस्टैंड समथिंग, फॉर्मुलेस बनाना, क्रिएट करना, फिर उसमें प्लस माइनस करना, ये सब आपको समझ आने लगेगा. मतलब अगर आपने देखा हो हमारे कुछ क्वेश्चंस में, जैसे आपके जो ये वाला क्वेश्चन था इसमें तो डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन थी, बट उससे ऊपर जो दो क्वेश्चन थे उसमें आपको घुमा घुमा के बात पूछी हुई थी, तो अगर आपने पढ़ा है और अंडरस्टैंडिंग अच्छी है तो कौन से फॉर्मूले से, मतलब आपको एनडीपीएफसी दिया है उससे अगर आपको पर्सनल इनकम पे आना है तो कैसे आना है, क्या प्लस माइनस करना है, आपको सब समझ आएगा, लर्न नहीं करना पड़ेगा. ओके, सो विद दिस आई रैप अप दिस वीडियो एंड आई विल सी यू नेक्स्ट टाइम, टिल देन टेक केयर एंड बाय बाय.